ठीक apa ఇక్కడ బయట ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਫਿਰ ਇਨਵੈਂਟਰੀ ਦੇ ਬੰਦੀ ਨਾ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਾਈ ਬਣਾ ਜੀ ਕਦੇ ਚਲੋ ਦੱਸੋ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਿਲਟੀ ਹੈ 100 ਦੀ 1900 ਦੀ ਬਿਲਟੀ ਹੈ ਇਹ ਬਿਲਟੀ ਥੋੜਾ ਨਾ ਮਨਸੀ ਕਿਸ ਹੋਣਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ बाकी वाला भी निकाल लो सारे चारों निकाल लो सर इसके ऊपर रख दो इसके इस एक उल्टी एक सीधी सारा उल्टी आज सुबह तड़के 9:30 के आसपास हमारे पास एक पुख्ता जानकारी थी कि एक हैवी मोटर व्हीकल में जो कि एक ट्रक होता है उसमें कुछ कॉन्ट्राबैंड सब्सटेंसेस को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा वाया लखनपुर। जानकारी पूरी मुकम्मल नहीं थी, इसीलिए कई ट्रक्स को चेक किया जा रहा था। दौरान चेकिंग हमने एक ट्रक नंबर PB12N3721 इस ट्रक को हमने डिटेन किया। इसके 2 ड्राइवर्स थे, एक ड्राइवर और एक को ड्राइवर, उनको हमने डिटेन किया और प्रॉपर प्रोसीजर के तहत मजिस्ट्रेट को बुला के इस ट्रक की जांच पड़ताल शुरू की गई। जब इस ट्रक को पूरी तरह से देखा गया तो इसके अंदर बहुत सारे कॉन्ट्राबैंड सब्सटेंसेस जिसको हम साइकोट्रोपिक सब्सटेंस बोलते हैं, प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स जिनका मिसयूज़ किया जाता है, खास करके जो कोडीन फॉस्फेट सिरप है और स्पाज्मोप्रोक्सिवन के कैप्सूल्स हैं, इनकी बड़ी भारी खेप 28,800 बोतलें कोडीन फॉस्फेट की हैं और 1,91,520 स्ट्रिप्स ये टैबलेट्स मिले हैं हमें। अब इनकी अगर आप पूरी मार्केट प्राइस देखें, जिस प्राइस में ये कंज्यूमर को बेची जाती हैं जो ड्रग एडिक्ट होता है, तो कुल संख्या इसकी तकरीबन 90 लाख से 1 करोड़ के बीच में आती है। ये पूरा का पूरा खेप पंजाब से ये जा रहा था वादी कश्मीर में, इसकी डिलीवरी बिजबिहाड़ा में होनी थी। इसमें हमने 2 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है। जो ट्रक का ड्राइवर है बलबीर सिंह अलियास बीरी सन ऑफ चमन लाल, और जो दूसरा है एसोसिएट ड्राइवर जिसको श्यामलाल कहते हैं सन ऑफ केवल कृष्ण, ये दोनों लुधियाना पंजाब के रहने वाले हैं। और इस ट्रक को अभी हमने सीज़ कर लिया है, इस सारी कंसाइनमेंट को हमने सीज़ कर लिया है। इसमें FIR लॉन्च कर दी गई है। जो FIR इसमें लॉन्च हुई है FIR नंबर 67/2020 ये लखनपुर पुलिस स्टेशन में, और इसको सेक्शंस 8, 21, 22 NDPS में रजिस्टर किया गया है। सर क्या सामने आया है अब तक सर? ये माल कहाँ से सर आ रहा था?
शुरुआती जानकारी से ये पता चल रहा है कि ये पंजाब से ही आ रहा था और इसने बिजबिहाड़ा जाना था। सर ये पहले भी इस तरह के काम में मुसल थे? ये अभी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है कि ये पहली खेप थी या इसके पहले भी ऐसी कई बार जा चुके हैं, लेकिन पुख्ता तौर पे इस वक्त कुछ बताना मुश्किल है।